हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल टेक एडवाइस। दोस्तों, अगर आप एक यूट्यूबर हैं, यूट्यूब पे वीडियो बनाते हैं और या फिर आप टिकटॉक पे वीडियो बनाते हैं या फिर कॉमेडी बैंड्स बनाते हैं, तो आपके लिए पता ही होगा कि सबसे पहले हमारी जो डिपेंड करती है व्यूज आने के लिए और जो हमारी वीडियो रैंक करने के लिए, सबसे पहले तो ऑडियो, जो हमारी ऑडियो क्वालिटी है वो भी बहुत अच्छी होनी चाहिए, जिसके लिए कोई भी वीडियो प्ले करे तो वो लास्ट तक देखे। अगर आप कोई भी वीडियो आपकी लास्ट तक देखेगा तो पक्का वीडियो आपकी रैंक करेगी। अगर वीडियो किसी ने भी स्टार्ट किया और उसको ऑडियो को पसंद नहीं आई, ऑडियो क्वालिटी समझ में नहीं आई या फिर उसे मजा नहीं आया, तो वीडियो आधे में छोड़ के चला जाएगा, पूरी वीडियो नहीं देखेगा। अगर कोई भी वीडियो आपकी पूरी नहीं देखता है तो आपको पता ही हो कि वीडियो रैंक नहीं करेगी, व्यूज अच्छे नहीं आ पाएंगे और जब आपको अर्निंग होने वाली है वो भी अच्छी नहीं होगी। जब अर्निंग अच्छी जब ही होगी जब आपकी वीडियो कोई लास्ट तक देखता है। दोस्तों, तो अब मैं आपको बताऊंगा कि आप कोई भी वीडियो में यूको होता है वो आप कैसे यूज करें। अगर आप कोई भी वीडियो में अपनी किसी की वीडियो बनाई आपने या फिर कॉमेडी बनाई या फिर टिकटॉक पे वीडियो बनाई, तो आप उसमें ईको कैसे लगाएंगे। अगर आप ईको यूज करते हैं उसमें तो वीडियो क्वालिटी थोड़ी अच्छी हो जाती है। जो वीडियो क्वालिटी तो अच्छी होगी तो उसमें ऑडियो क्वालिटी और अच्छी हो जाएगी, ठीक है। क्योंकि हम जो सिंपल हमारी ऑडियो होती है वो इतना मजा नहीं आता सुनते, थोड़ा हम ईको बढ़ा दें उसमें तो कितना मजा आएगा। सोचो, अगर हमारा कोई बैकग्राउंड म्यूजिक नहीं है, कोई भी हम बैकग्राउंड में म्यूजिक यूज नहीं करते, फिर भी हमारी क्वालिटी अच्छी हो जाएगी ऑडियो की। तो दोस्तों, और वो भी किसी मतलब बड़े सॉफ्टवेयर में खरीदने की जरूरत नहीं है। हम खाली अपने मोबाइल से एक छोटा सा काइन मास्टर, आपको पता ही हो काइन मास्टर सभी यूज करते हैं, तो काइन मास्टर से एडिट करके हम अपनी वीडियो में इको लगा सकते हैं, वो भी बहुत अच्छे से। कुछ नहीं करना, हमें सिंपल एक क्लिक करना है और हमारी इको सेट हो जाएगा। जितना चाहे उतना सेट कर सकते हैं हम इको। तो दोस्तों, आइए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पे और मैं आपको बताता हूँ आप अपनी वीडियो में इको कैसे लगाएं, जिससे कि आपकी वीडियो रैंक करे और आपकी व्यूज अच्छे आए। दोस्तों, ये वीडियो आपको लास्ट तक देखनी होगी बिना स्किप किए हुए, जब भी आपको समझ में आएगा कि आप इको कैसे यूज करें अपनी वीडियो में। अगर आप अपनी वीडियो में इको यूज करते हैं तो आपकी वीडियो बहुत ही अच्छी, ऑडियो क्वालिटी बहुत अच्छी हो जाएगी। अगर आपकी ऑडियो क्वालिटी अच्छी हो जाएगी तो कोई भी वीडियो पूरी देखे बिना नहीं जाने वाला। तो दोस्तों, चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पे। तो दोस्तों, अब मैं बता रहा हूँ आपको कि काइन मास्टर से आप इको कैसे लगाएं अपनी वीडियो में। तो दोस्तों, पहले मैं वीडियो एडिट कर लेता हूँ। जहाँ पे देख सकते हैं आप, मैंने काइन मास्टर में वीडियो कर ली है एडिट। तो एडिट करने के बाद आपको सिंपल सा आपको वीडियो में आ गए। तो दोस्तों, हम इसे प्ले करके दिखाता हूँ आपको। और या फिर आप टिकटॉक पे वीडियो बनाते हैं या फिर कॉमेडी बैंड। तो दोस्तों, इसमें कोई भी इको नहीं है, ठीक है दोस्तों। अब मैं इको कैसे लगाएंगे आप, सबसे पहले आपको यहाँ पे जो वीडियो है इस पर आपको करना है क्लिक। जैसे ही आप क्लिक कर देंगे, क्लिक करने के बाद आपको इतने सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे एक कैची का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस पर करना है आपको क्लिक। आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्सट्रैक्ट ऑडियो, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला, इस पर करना है क्लिक। जैसे आप क्लिक करते हैं यहाँ पे हमारी वीडियो के नीचे एक ऑडियो आ जाती है, ठीक है दोस्तों। जो हमारी ऑडियो हम इसे प्ले करके देखते हैं, ठीक है दोस्तों। मैंने किया इसे प्ले। हेलो गाइस, तो दोस्तों, हमारी ऐसी ऑडियो थी, वैसी अभी इको यूज़ नहीं हुआ है। तो दोस्तों, हमें इस पर ऑडियो पे क्लिक करना है। यहाँ पे जो हमने अभी एडिट की इस पर करना है क्लिक। जैसे आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप साइड से देख सकते हैं 3 डैश दिख रहा होगा। यहाँ पे 3 डैश पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे डुप्लीकेट लिखा होगा, डुप्लीकेट करना है क्लिक। जैसे डुप्लीकेट पे हम क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे हमारी 2 ऑडियो हो जाती है, ठीक है दोस्तों। अब हम जो नीचे वाली ऑडियो हमारी उससे हम थोड़ा सा आगे बढ़ा देते हैं, थोड़ा दोस्तों आगे बढ़ाने के बाद इसके थोड़ा वॉल्यूम कर देते हैं कम, ठीक है। यहाँ पे 100 है तो 100 से हम कर लेते हैं 40, ठीक है। 40 कर देते हैं यहाँ पे। अभी हमें करना है प्ले। हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल टेक एडवाइस। तो दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा इको ज़्यादा है तो हम इसे थोड़ा पीछे कर लेते हैं। यूट्यूबर है, यूट्यूब पे वीडियो बनाते हैं। इसी तरह से अगर आप ज़्यादा चाहें तो ज़्यादा थोड़ा वीडियो और आगे बढ़ा दें, ये ऑडियो थोड़ा नीचे वाली ऑडियो थोड़ा और आगे बढ़ा दें, हम इको ज़्यादा हो जाएगा इससे। वीडियो बनाते हैं और या फिर आप टिकटॉक पे वीडियो बनाते हैं, देख सकते हैं इको जितना चाहे उतना लगा सकते हैं, अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। ऊपर वाला वॉल्यूम बढ़ा सकते हैं, नीचे वाला वॉल्यूम बढ़ा सकते हैं। अगर हमारी वीडियो आवाज़ कम है तो हम आवाज़ भी इसकी बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको बता दो, मेरे वीडियो में जो काइन मास्टर है, काइन मास्टर में कोई भी वाटरमार्क नहीं आ रहा है। अगर आप चाहते हैं कि आप भी वाटरमार्क फ्री वाला यूज़ करें तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको भी काइन मास्टर विदाउट वाटरमार्क चाहिए। अगर आपको चाहिए तो मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपको इसके ऊपर भी एक वीडियो बना के दूंगा, जिससे कि आप यूज़ कर सकेंगे विदाउट काइन मास्टर। आपको काइन मास्टर होगा, उसका कोई भी वाटरमार्क नहीं मिलेगा देखने को। मेरी वीडियो में तो कोई वाटरमार्क नहीं आता, आप देख सकते हैं। मैं भी काइन मास्टर से एडिट करता हूँ अपनी वीडियो। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में बेल आइकन से प्रेस कर दीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो, तब तक के लिए बाय।